वेलकम टू द लॉस्ट अपडेट चैनल। चलिए शुरू करते हैं। अगर आप कंप्यूटर स्टार्ट करते हैं, स्विच दबाया और आपको इस तरह की साउंड आए, बीप या लंबी बीप, या ब्लैंक स्क्रीन आए, कुछ भी ना आए स्क्रीन में, या उसमें नो इनपुट की चीज़ आए, तो प्लीज़ ये मत करिए और कहीं जाने की ज़रूरत भी नहीं है। आई हैव अ सोल्यूशन फॉर दिस। वीजीए वायर होगी आपके पीसी कंप्यूटर में, वीजीए एचडीएमआई, उसको चेक करिए। अगर वो एवरीथिंग इज़ ओके, देन अगर ये चीज़ है आपके कंप्यूटर में तो उसका कारण रैम हो सकती है। तो क्या करें, रैम को निकालिए और ये करिए, अच्छी तरह से इसको साफ़ करिए। साफ़ करके आप रैम दोबारा डालिए और सब कुछ ठीक हो जाएगा, कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी। आपको कहीं जाने की ज़रूरत नहीं है, आपको कहीं मेंटेनेंस चार्जेस देने की ज़रूरत नहीं है। आप घर पे बैठे आपका पीसी ठीक हो जाएगा। थैंक यू वेरी मच। सब्सक्राइब माई चैनल। हैव अ गुड डे।